जय सेलो जानकारी चैनल है, फिर से सब लोगों को स्वागत है। आज देखिए जो डीसी बजवार में जितना भी एमसीबी है उसका सब आउटपुट वायर किस वागों में जाती हुई देखेगा, उसका वायर नंबर हम बता देगा, कनेक्शन कौन सा वागों में जा रहा है। तो वीडियो अंत तक देखिएगा। तो देखिए इस तरफ जो वागो देख सकते हैं ये डीसी वागो है, और इस तरफ जो देखेगा ये एसी वागो है। ये सारा आउटपुट कनेक्शन उसी वागो में ही देखेगा। तो देखिए सबसे पहले जो 24 नंबर एमसीबी आप देख रहे हैं, इसका वागो नंबर है, ये देखिए बाई तरफ नीचे आपको अच्छा से नहीं दिख रहा है, इसमें नंबर लिखा हुआ है। तो 87 88 में मिलेगा। ये लाइट कंट्रोल के लिए होता है। ये दूसरा तरफ देखिएगा 25 नंबर है, इसका आउटपुट है 103 106 में मिलेगा, पॉजिटिव नेगेटिव। उसके बाद देखिए जो 26 नंबर एमसी देखेगा, इसका है वही 108 और 109 में मिलेगा, ये नीचे तरफ ही है। उसके बाद देखिए जो 27 नंबर एमसीबी देखेगा, इसका आउटपुट कनेक्शन 118 और 19, ये देखिए ऊपर में साइड में 118 19। उसके बाद देखेगा 28 नंबर जो है उसका आउटपुट है 121 और 122, इधर ये देखिए 121 और 22 नंबर आपको दिखाई देगा। उसके बाद देखिए जो 29 है, ये एक्चुअली डीसी डीसी कन्वर्टर के लिए होता है, इसका आउटपुट डीसी डीसी कोई वागो में नहीं जाते हैं। तो ये देखिए डीसी डीसी और कन्वर्टर में कनेक्शन लग गया, इसका आउटपुट ये डीसी डीसी कन्वर्टर में जा रहा है। उसके बाद 30 नंबर है, ये स्पेयर रहता है, ये ज़्यादातर स्पेयर में मिनिमम वोल्टेज रिले के लिए रहता है। उसके बाद देखिएगा 31 नंबर जो है ये फर्स्ट क्लास के लिए टेलीफोन के लिए होता है, 320 और 321 नंबर में जाता है। उसके बाद देखिए जो 32 नंबर एमसीबी है, ये देखिए आउटपुट कनेक्शन ये 99 और 100 में जाएगा, पॉजिटिव नेगेटिव। उसके बाद 33 नंबर एमसीबी, ये 322 नंबर 323 और सप्लाई के लिए होता है। उसके बाद 34 नंबर 116 और 117 के लिए होगा, 116 और 17 ये 34 नंबर है, ये देखिएगा। उसके बाद 25 नंबर का आउटपुट कनेक्शन 124 और 25 ये एयर कंडीशन के लिए होगा। उसके बाद ये देखिए वो साइड में 165 नंबर है, ये 72 और 73 में जाएगा, 72 73 में, 72 73 ये इधर है, ये देखिए। उसके बाद ये देखिए 39 जो एमसीबी है इसका 114 और 115 में जाएगा, ये बाई तरफ नीचे। उसके बाद 40 नंबर का जो आउटपुट 112 और 13 में जा रहा है। और ये देखिए ये एसी है, ये सारा मोबाइल चार्जिंग, और 41 होता है रजर सॉकेट है, 227 228 के लिए। और ये दूसरा वीडियो में देख लीजिएगा, इसका कनेक्शन आउटपुट मेरा वीडियो दिया हुआ है। उसके बाद देखिए पाम का जो 36 नंबर है, ये 23 और 24 नंबर में नीचे जा रहा है, नीचे है, इसको देख नहीं पाएगा हम लोग अच्छा से। उसके बाद 37 जो है इसका 25 और 26 नंबर में जा रहा है। इसके बाद देखिए 38 नंबर जो है इसका 27 28 नंबर में जा रहा है, लाउड स्पीकर के लिए। ये 39 सॉरी इसका जो 164 नंबर है ये 70 71 में जा रहा है। और उसका 163 नंबर है, ये K14 बैटरी से आ रहा है। उसका आउटपुट देखिए 28 नंबर का नीचे लगा हुआ है। इसके बाद 166 नंबर है, इसका 74 75 में जा रहा है। 167 नंबर है, ये 76 और 77 में जा रहा है। जो 168 नंबर मिलेगा आपको 78 79 में जाएगा। 169 नंबर है, 80 नंबर 81 नंबर पर जा रहा है। तो देखिए मोटा मोटी आपका सब वागो का डिटेल्स हम बता दिया, ये सारा कनेक्शन कौन कौन कनेक्शन किस वागो में जा रहा है, आपको ये बाई तरफ जितना भी है वागो ये हम बता दिया कि इसका कनेक्शन। तो वीडियो आप लोग को कैसा लगा ये कनेक्शन का, अच्छा लगे तो आप लोग ये लाइक शेयर कमेंट कर सकते हैं। तो थैंक यू।